हाँ हाँ ठीक है, तुम मत पहनो, इसका इलास्टिक ढीला हो जाएगा। आज इनका चेहरा खुशी से खिल उठा है क्योंकि इसी काम के लिए हॉस्पिटल रोज इनसे 400 रुपए ले रहे हैं। ठंड की वजह से इनके दोनों बच्चों को खांसी और सांस में तकलीफ हो रही थी। हर दिन हॉस्पिटल की फीस और ऑटो का खर्चा, तो नेबुलाइजर ही खरीद कर दे दिया। और इसकी ट्रेनिंग में लगे पूरे 10 मिनट। सिंपल सी मशीन है, वायर का एक एंड मशीन में और दूसरे एंड में एक कप लगता है जिसमें हम सलाइन डालते हैं या फिर एस्थलीन डाल सकते हैं और मास्क लग जाता है और लिक्विड मेडिसिन मिस्ट बनकर लंग्स तक इजिली पहुंच जाती है। 20 मिनट में लंग्स में काफी रिलैक्सेशन हो जाता है। तो जिनके बच्चों को बार बार खांसी जुकाम की वजह से ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है, उन्हें ये घर में जरूर रखना चाहिए। जोर नहीं लगाना है हर चीज़ में इतना ज़्यादा, बर्तन नहीं है वो।